ये कभी सुने हैं खांसी जुकाम की जो दवाई है जिसमें कोई बच्चा की मौत हो सके है, क्योंकि एक छोटो बच्चो 5 साल को बच्चो जा है, माँ की गोद में बन की डेथ हुआ है। फिर सुहाने जब हाथ ही नीचे लटका लियो और फिर मैं उठा बारे लेके जन्नार पे लटका लियो। तो वो खेतों ने के बल आएगा तो नटखट हो क्या सीमा को नहीं, बस आज भी की भाई याद आ रही है की बात आई। 2 बूंद दवाई पिलाई और 2027 में एक्सपायरी डेट है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल चिराना से लाई हुई दवाई है। काल माता जी के पंडाल में सगड़ो नाच रही हो बढ़िया सो, हंस तो खेल तो अच्छो बच्चो।